फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि अपने फ़ोन में टच साउंड कैसे ऑन करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे। आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्ट वीडियो। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में, इसके अपने फ़ोन में टच साउंड ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको सेटिंग पे क्लिक कर लेना। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है फ़ोन में साउंड, तो आपको साउंड पे क्लिक कर लेना। साउंड पे क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में, यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में, काफ़ी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ से आपको अपने फ़ोन में ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में। यहाँ से आपको जैसे कि अपने फ़ोन में टच साउंड ऑन करें तो सिस्टम साउंड पे आपको क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा टच साउंड, डायल पैड साउंड, स्क्रीन लॉक। तो आपको अपने फ़ोन में टच साउंड ऑन करना है तो आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। सारे साउंड हमारा ऑन होगा तो आप यहाँ से बैक होंगे तो इस प्रकार आपको अपने फ़ोन में टच साउंड ऑन कर लेना है। तो आई होप अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्ट